Hi friends, welcome to my channel Fun with Samriddhi, and this is my first video, and this video is of Hindi. I'm speaking English. Guys, ये चैनल सिर्फ एंटरटेन के लिए है और बहुत ज़्यादा आप इसमें अच्छे अच्छे वीडियोस देख सकते हैं। तो ये मेरा फर्स्ट वीडियो होने वाला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब बिल्कुल मत करना भूलिएगा। तो चलिए आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक स्लाइम की रेसिपी। चलिए शुरू करते हैं। एंड गाइस, ये स्लाइम मैंने घर पे बनाई है। इसमें मैंने 2 स्लाइम ऐड करी है, एक पर्पल कलर की स्लाइम ऐड करी है और एक ब्लू कलर की, जैसे कि ये थोड़ा सा पर्पलिश ज़्यादा आ गया है इसमें कलर। गाइस, एक छोटी सी स्लाइम भी बनाई थी मैंने। यस गाइस, आपको लगेगा ये च्युइंगम लाइक फेवी उससे बनाई हो। नहीं गाइस, हमने इससे नहीं बनाई। चलिए हम शुरू करते हैं। सो फर्स्टली गाइस, हम इसमें फेविकॉल ऐड करने वाले हैं। आज कोई सा भी फेविकॉल यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइस, मैं इसमें एक्टिवेटर भी ऐड करने वाली हूँ, और जो कि एक्टिवेटर मैंने घर पे बनाया है एक्चुअली। सो गाइस, हम इसमें ऐड कर देते हैं फेविकॉल। हम इसमें ऐड करते हैं। बस आपको जितनी स्लाइम बनानी हो ना, आप उतने ही उसका आप इसमें फेविकॉल डालें। सो गाइस, मैंने इसमें इतना ही फेविकॉल ऐड किया है। अब आपको जो मन चाहे, मतलब जो भी आपका फेवरेट हो या फिर आपको जो कलर ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। सो गाइस, मैं इसमें ब्लू कलर ऐड कर रही हूँ। आपको जितना डार्क चाहिए होगा आप उतना ऐड करें, जिससे कि आपको एकदम परफेक्ट कलर मिल जाए। सो मैंने इसमें ब्लू कलर ऐड कर दिया है। लेट्स मिक्स इट फर्स्ट। और ये देखिए, एंड गाइस, अब इसमें मैं एक्टिवेटर ऐड कर रही हूँ। और गाइस, ये जो एक्टिवेटर मैं ऐड करने वाली हूँ, ये मैंने डिटर्जेंट एंड सॉल्ट एंड प्लस हॉट वाटर से ही बनाया है। इसे ऐड कर देते हैं इसमें। ये देखिए, और क्वाइट ऑफ ड्रॉप्स मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। इसके बाद हम इसे मिक्स करते हैं। गाइस, व्हेन आई विल मिक्स इट गाइस, ये सब एकदम साथ में फॉर्म होना शुरू कर देगा। देखिए, एंड गाइस, ये बिल्कुल स्टिकी भी नहीं होता है, मतलब जो बहुत ज़्यादा स्टिकी लगे आपको वीडियो में, बट गाइस ये स्टिकी भी नहीं है। एंड गाइस, मैंने थोड़ी सी स्लाइम बनाई थी, एंड गाइस इतनी स्लाइम बनाई थी हमने। सो अभी ये थोड़ी सी स्टिकी है। जब हम इसे बहुत ज़्यादा ही अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर देंगे तब ये हो जाएगा सेटल। सो गाइस, मैं अभी इसे हाथ से नीट कर रही हूँ क्योंकि वो स्पून से अच्छे से नहीं हो रहा है। एंड ये देखिए, अभी थोड़ा सा गीला है क्योंकि इसमें एक्टिवेटर ऐड किया था हमने। एंड गाइस, अगर आपकी ये रेसिपी वर्क करे सो प्लीज़ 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 आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि आपके फैमिली, फ्रेंड्स एंड अदर पीपल्स इसको वॉच करें और उनको भी अगर स्लाइम पसंद हो तो वो इसे बनाएं। एंड गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जो रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, प्लीज़ क्लिक ऑन दिस। और उसके बाद जो बेल आइकन है तो उस पर आप ऑल भी कीजिएगा, ताकि आपको मेरे सारे वीडियोस की इन्फॉर्मेशंस मिलती रहे। सो ये देखिए गाइस, ये पहले का ही है मेरे हाथ में अभी भी। एंड गाइस, ये देखिए, अब ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। एंड गाइस, इफ़ यू वांट, जब आप इसे मिक्स ना करें उससे पहले आप इसमें आपको जो इंग्रेडिएंट डालना है आप डालें एक्टिवेटर के पहले, ताकि गाइस एक्टिवेटर की वजह से ये बहुत ज़्यादा टुगेदर साथ में फॉर्म होना शुरू कर देता है। एंड गाइस, जब ये फॉर्म होता है तब इसके बाद आप कोई भी चीज़ डालें तब वो वर्क नहीं करती है। इसलिए गाइस, आप जब इसे मिक्स करें उसके पहले ही, एक्टिवेटर से पहले ही, आप इसमें ग्लिटर और वट एवर यू वॉन्ट आप डाल सकते हैं, लाइक बीड्स और जो भी आपको चाहिए। ठीक है गाइस, ऐसे ही मैंने एक ये स्लाइम बनाई थी जिसमें गाइस थोड़ा ग्लिटर डाला है, वो मे बी शायद दिख रहा हो वीडियो में। एंड गाइस, इसमें मैंने बीड्स भी डाले थे, ये देखिए।
और गाइज़ ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। ऐसी गाइज़ मैंने एक बलून स्लाइम बनाई थी। स्लाइम को आप बलून में ऐड कर सकते हैं, तब बलून में आप डाल के उसके साथ आप प्ले कर सकते हैं। एंड गाइज़ ये भी ऐसी थी, थोड़ी सी स्ट्रेची नहीं बनी है क्योंकि इसको अच्छे से फ्रीज़ तो नहीं गाइस, मैं फ्रीज़ नहीं करती हूँ क्योंकि फ्रीज़ से वो थोड़ा आइज़ आने लग जाती है उसमें, इसलिए इसमें से फ्रीज़ नहीं करती हूँ। ये देखिए गाइस, इसमें थोड़ा स्किन कलर दिख रहा है वीडियो में, बट गाइस ये पिंक कलर है। एंड ये जो अभी हमने बनाई है छोटी सी स्लाइम, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए थी। एंड गाइस मैं और वीडियोस लाऊंगी स्लाइम के, एंड जो भी आपको चाहिए आप मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।